बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सैयद हारून अरशद और आप देख रहे हैं न्यूज़ विद हारून चैनल को। बहुत बड़ी खबर सामने आई है। PIA की हज प्रवास में धमाके की आवाज़। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। PIA की हज प्रवास में धमाके की आवाज। रियाद में हंगामी लैंडिंग। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA की हज प्रवास को हाई टेम्परेचर की वार्निंग के बायस हंगामी तौर पर रियाद एयरपोर्ट पर लैंड करा लिया गया। PIA की प्रवास के जरिए हज पर जाने वाले एक मुसाफिर ने बताया कि दौरान प्रवास तैयारे में धमाके की आवाज सुनी गई। धमाके की इत्तला पर तैयारा जद्दा से मोड़कर रियाद एयरपोर्ट पर उतार लिया गया और इमरजेंसी लैंडिंग के बाद तैयारे से तमाम मुसाफिरों को उतार कर लाउंज में मुंतकिल किया गया। बहुत बड़ी खबर। इसी हवाले से PIA तर्जमान के मुताबिक PIA की हज प्रवास रात 10 बजे कराची से जद्दा के लिए रवाना हुई थी। दौरान प्रवास तैयारे के कार्गो कैबिन में हाई टेम्परेचर की वार्निंग आई। वार्निंग के बाद प्रवास को जद्दा से रुख तब्दील करके रियाद एयरपोर्ट पर उतारा गया। PIA तर्जमान का कहना है कि तैयारे की जांच के बाद हाई टेम्परेचर वार्निंग गलत साबित हुई और प्रवास को दोबारा जद्दा रवाना कर दिया गया। बहुत बड़ी खबर। ऐसी मजीद इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, एक प्यारा सा कमेंट लाजमी किया करें और एक अच्छा सा लाइक भी कर दिया करें। शुक्रिया।